आप लोग भी अपने पीसी बिल्ड के लिए एक 500 जीबी की एसएसडी ढूंढ रहे हो और सोच रहे हो कि कौन सी एसएसडी लूं, तो देखो आप लोग क्रूशियल की 500 जीबी की एसएसडी को ले सकते हैं। अप टू 3500 तक की इसमें हम लोग रीड स्पीड देखने को मिलती है और उसके साथ साथ इसका बाइंग लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन में से जाकर इसको बाय कर सकते हैं। इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये आप लोग को अमेजोन पर 2700 रुपए की मिलेगी। सो आप लोग पीसी बिल्ड के लिए एसएसडी लेना चाहते हैं या फिर आप लोग अपनी एसएसडी को अपग्रेड करना चाहते हैं, आप लोग को 500 जीबी की स्टोरेज और लग रही है, तो आप लोग आराम से इस एसएसडी को ले सकते हैं। मैंने खुद अपने पीसी बिल्ड के लिए इसको सिलेक्ट किया, तो आप लोग भी सिलेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में से जाकर आप लोग इसको बाय कर सकते हैं।